Hello, my dear kids. This is Chetan sir. Today I'm going to start lecture number 18 over the units and measurements chapter. So the chapter number is 2 and this physics belongs to class 11 NCERT physics. So listen up, my dear kids. Today I'm going to start the concept. The concept over conceptual applications of error in terms of problems. ठीक है कंसेप्चुअल एप्लीकेशन ऑफ एरर्स इन टर्म्स ऑफ प्रॉब्लम्स. बेसिकली मैं क्या कहना चाहता हूं, I'm talking about illustrations. ठीक है, इन सिंगल टर्म इसी को illustrations कहते हैं. ठीक है, चलो सो लिसन अप माय डियर किड्स. सो फर्स्ट illustration आई एम गोइंग टू राइट, illustration नंबर 1. Illustration number 1. So the bifurcation I'm going to make here. तो एक जगह क्वेश्चन लिखेंगे. ठीक है, तो दूसरी जगह आंसर को सॉल्व करेंगे. ठीक है, सो इलस्ट्रेशन, फर्स्ट ऑफ ऑल अ क्वेश्चन. अ फिजिकल A physical parameter A can be determined by measuring the parameters BCD and E the relation using the relation A is equals to B raised to alpha C raised to beta and D raised to gamma weight D raised to gamma E raised to delta. ठीक है, दिस इज योर इक्वेशन. फाइन, इफ द मैक्सिमम एरर्स इन द मेजरमेंट्स ऑफ B, C, D, and E. B1%, comma, C1%, comma, D1%, comma, and E1%. ठीक है. Then find the Then find the
maximum and find the maximum error in the value of a determined, ठीक है, determined by the experiment. Now what is the question? First of all, once you read, my dear kids, एक बार question को आप पढ़ लो, फिर इसको solve करते हैं, ठीक है? Whatever they have given, once you read, ठीक है, फिर data को लिख लेते हैं, then we are going to solve that, ठीक? So solution we are going to see into green color. No, blue color से करेंगे, ठीक है? So we are going to do with the blue color. तो इसको space बना लेते हैं. We are going to make a space to solve the problems. चलो, we made it. Now, first of all, read a question, my dear kids. A physical parameter A can be determined by measuring the parameters B, C, D, and E using the relation ये वाला, ठीक है? So, what they have given as a equation? Given equation, ठीक है? Given equation क्या दिया है? A is equals to B raised to alpha, C raised to beta, D raised to gamma, and E raised to delta. ठीक है? चलो. So listen up, my dear kids. If the maximum errors in the measurements of B, C, D, and E, जो भी errors आएंगे, किसमें? B, C, D, E में. B, C, D, E में. So whenever you people are writing the errors, तो आपको कैसे लिखना होगा? डेल्टा बी, क्योंकि रिलेटिव एरर लिखोगे आप व्हेनेवर यू आर राइटिंग द एरर ऑफ दिस, ठीक है ना? बिकॉज़ दे आर सेइंग दैट दोज एरर विल कम बी सी डी और ई में. क्या आएंगे? आर, यहां पे एक टर्म भूल गए हम, आर. सो इन द मेजरमेंट्स ऑफ एरर्स इन द मेजरमेंट्स ऑफ बी सी डी एंड ई आर बी वन percentage, C1 percentage, D1 percentage, and E1 percentage. Means, if we want to write errors in terms of percentage, first of all, we need to write errors of each quantity in terms of relative errors. फिर उसको आप percentage error बना सकते हो. तो B का आप कैसे लिखोगे? Delta B by B. And C का? Delta C by C. And D का? Delta D by D. Okay. And E का? Delta E by E. So these things you're going to write. For delta B by B, you can write in terms of B1 percentage. If you want to write relative error in terms of percentage, तो वो कैसे लिखोगे? आप देखो, मैं एक चीज बताता हूँ. So this is all about relative error. ठीक है? So when you multiply relative error with the 100%, ठीक है? तो इसको आप कैसे लिखोगे? You're going to write this one as B1 percent. Are you getting my point? This is what they are trying to convey. मतलब B को आप कैसे express करोगे? In terms of error, B1. ठीक है? Is that clear? Okay, चलो. So then for delta C by C, you can write in terms of percentage error. So C1 percent. ठीक है? Very good. So now, when you are writing for delta D by D, in terms of 100%, तो आप इसको क्या करोगे? D1 percent, ठीक है ना? So then delta E by E into 100%, so you can write this as E1 percent, ठीक? ये चीज क्लियर हो गई आपको? Now for A, A can be written as delta A by A into 100%, if you want to write this quantity in terms of percentage. So what basically they are asking, then find the maximum error in the value of a determined by the experiment, ठीक है? मतलब जो भी आपका वैल्यू आएगा वो आप सही से लिखो,
they are asking you to do that. ठीक है, चलो. So I'll rub this one. So I will proceed with the solution. तो मैंने आपको थोड़ा सा simplify कर दिया of this question's solution. I think basically you got the idea what we need to do. अभी यहाँ पे क्या करना है? The quantity A we need to convert in terms of what? In terms of percentage error. ठीक है? तो अभी मैंने इसको लिखा delta A by A. ठीक है? पहले तो इसको relative error में लिखते हैं. Then we go for the percentage error. ठीक है? Is that clear, my dear kids? क्या मेरी बात clearly समझ में आ रही है? वरना डायरेक्टली सर हम स्मॉल स्टेप्स में कर देंगे बोले तो नो इश्यू, बट बेसिकली यू विल गेट कंफ्यूज्ड, आप कंफ्यूजन में पड़ जाओगे. सो इसीलिए कंफ्यूजन में ना पड़ते हुए वी कैन डू दैट रिलेटिव एरर. सो रिलेटिव एरर व्हेनेवर यू आर राइटिंग इट शुड बी डेल्टा बी बाय बी अल्फा प्लस डेल्टा सी बाय रिलेटिव एरर को लिखते वक्त, ठीक है, परसेंटेज एरर बनाते वक्त अल्फा विल बी शिफ्टेड हियर. चलो डायरेक्ट लिख देते हैं. सो रिलेटिव एरर व्हेन यू अप्लाई टू द पावर टर्म, ये वाला टर्म को आप अप्लाई करते हो तो कैसे लिखना पड़ता है आपको रिलेटिव एरर? इट शुड बी रिटन लाइक दिस. ये चीज याद है ना? आई टॉट यू इन द लास्ट क्लास, आई थिंक नॉट लास्ट क्लास, अर्ली क्लासेस. So this is relative error you can write by this way. Delta B by B plus beta delta C by C. Okay. Gamma delta D by D. Okay. Plus del. This is also delta. देखो ये भी delta होता है और ये भी delta होता है. ठीक है? ये delta जो है this is means these two deltas are belonging to the Greek letters. This is, you know, capital letter, this is small letter of alphabets, Greek alphabets ke, theek hai? So delta into the bracket delta E by E, theek hai? So we have written like this, and when you are writing in terms of percentage error, delta A by A into 100, ठीक है, तो इसको आपने परसेंटेज एरर में लिख दिया. सो दिस कैन बी रिटन एज सभीयों को 100 से मल्टीप्लाई करो आप. सिंस वी नो दैट डेल्टा बी बाय बी, व्हाट आई सेड, मैंने आपको क्या बोला था, डेल्टा बी बाय बी इज इक्वल्स टू बी वन परसेंटेज. क्या मेरी बात क्लियरली समझ में आ रही है बच्चों? सो अल्फा इंटू बी वन परसेंटेज, ठीक है, प्लस बीटा इंटू C1 परसेंटेज, है ना, प्लस गामा इनटू D1 परसेंटेज प्लस डेल्टा इनटू द ब्रैकेट E1 परसेंटेज. चलो, इज इट क्लियर माय डियर किड्स? सो दिस इज योर मेजरमेंट्स, ये आपका आंसर है. आई थिंक दिस इज इजी. Within two steps, I resolved this problem. ठीक है, ये फंडा तो पता चल गया ना? How you are going to calculate the percentage error? First of all, you need to apply relative error, then you need to apply percentage. Means you need to multiply with the percentage. Simple है ना? चलो, we'll move to the next problem. So illustration number 2. Okay. Illustration number 2. The relative density. The relative density
of material of a body is found by weighing it first in air and then in water. Okay, if the weight in air is 5.00 plus or minus 0.05 bracket complete Newton, and the weight in water is 4.00 plus or minus 0.05 Newton. Find the relative density along with maximum permissible percentage error. Okay, listen up, my dear kids. Ek cheez hai yahan pe. So whatever we are adopting the quantity of what? Relative density of material of a body. Matlab relative density of a material of a body. समझो कि कितना आ रहा है, ये रिलेटिव डेंसिटी को एक्स करके ले रहे हैं. एंड द सी हियर, फाइंड द रिलेटिव डेंसिटी अलोंग विथ दे आर यूजिंग द टर्म. क्या यूज कर रहे हैं वो लोग? अलोंग विथ मैक्सिमम परमिसिबल परसेंटेज एरर. ठीक है ना? तो मतलब इसके साथ कुछ आपको एरर ऐसा ढूंढना पड़ेगा, इट शुड बी इन टर्म्स ऑफ परसेंट. समझो कि ये जेड है, ठीक है? तो आपको इक्वेशन क्या मिल रहा है? एक्स प्लस जेड परसेंटेज. रिलेटिव डेंसिटी वॉट एवर यू आर फाइंडिंग आउट, यू नीड टू फाइंड आउट इन टर्म्स ऑफ लाइक दिस. ऐसे क्या मेरी बात क्लियरली समझ में आ रही है? सो वेन एवर यू आर सॉल्विंग अ प्रॉब्लम, यू नीड टू सी द कंक्लूजन, लास्ट में क्या आ रहा है, बस ये चीज दिमाग में रखना है. इफ यू नो दिस थिंग, यू कैन सॉल्व दैट प्रॉब्लम वेरी इजिली. ठीक है, एक चीज. एंड दूसरा चीज, Whenever we used to read that problem, देखने के बाद एकदम से डरना नहीं है बिल्कुल. पहले तो उसको ढंग से पढ़ो, फिर उसके बाद सोचो कि ये प्रॉब्लम का फॉर्मूला मेरे दिमाग में आता है नेचुरली और एल्स नॉट. अगर नहीं आता है तो हमको जस्ट ढूंढना होगा, पूरे बुक में ढूंढना होगा. मेरे को आता है, लेकिन आप whenever you people are facing a new problem, ठीक है, तो आपको ढूंढना होगा. Because you are a learner, you are not a learned person. Learned person को अपने आप आता है क्योंकि उन्होंने उस चीज सीखा होता है. ठीक है, सो लिसन अप माय डियर किड्स, वी आर गोइंग टू मेक थिंग्स वेरी मच क्लियर आफ्टर रीडिंग दिस क्वेश्चन. द रिलेटिव डेंसिटी को मैं ऐसे रिप्रेजेंट करूंगा, रो रेल. ठीक है, इसको रो बोला जाएगा, RHO, रो. एंड रेल मींस रिलेटिव. रो इज रिप्रेजेंटिंग डेंसिटी. ठीक है, डेंसिटी ऑफ मटीरियल जो भी है. So we are using this symbol for the relative density. ठीक है? So relative density of a material of a body. मैंने एक material लिया. ठीक है? ये चौकोर material मैंने लिया. And now I am holding this material into the air medium. तो मैंने यहाँ पे air medium में मैंने पकड़ा इसको. And what I am seeing the weight of the material of a body. मतलब जिस किसी भी material से बना हो,
ठीक है, मान के चलो द मटेरियल इज आयरन, आयरन, ठीक है, तो आयरन मटेरियल है. सो व्हेन दिस आयरन मटेरियल इज हेल्ड टू वे ओवर द वेइंग मशीन, वेइंग मशीन पे मैंने इसको रख दिया, एंड से फॉर एग्जाम्पल द मशीन इज वेइंग टू दिस आयरन ब्लॉक, छोटा वाला ब्लॉक, ठीक है, इन टू एयर मीडियम, कितना, 5.00 न्यूटन, मतलब 5 न्यूटन का है ये, बट देयर इज अ पॉसिबिलिटी ऑफ हैविंग एरर, कितना एरर है, इनटू दिस प्रॉब्लम दे हैव गिवन, सिंपली टू हाईलाइट दैट एरर आई एम राइटिंग इट फ्रॉम द डिफरेंट कलर, 0.05, सो न्यूटन, व्हाट इट मींस फॉर, सो दिस मटेरियल ऑफ अ बॉडी आइदर इट मे बी 5.05 न्यूटन, ज्यादा हो सकता है, और एल्स लेस देन, मतलब 4.05 हो सकता है. क्या मेरी बात क्लियरली समझ में आ रही है? बिकॉज इफ यू आर रिड्यूसिंग 0.05 माइनस, इसमें से 5 में से निकालोगे तो कितना आएगा, 4.05 आएगा. इज दैट क्लियर? सो द रेंजिंग ऑफ द वेट इज लाइंग बिटवीन 4.05 टू 5.05. तो उसको हम, इसी को हम कैसे लिखते हैं, वी यूज टू राइट लाइक दिस. क्या मेरी बात समझ में आ रही है? पक्की समझ में आ रही है? नाउ लिसन अप माय डियर किड्स, व्हेन द सेम मटेरियल व्हाटएवर वी हैव टेकन हियर, आई विल टेक इट इनटू, मैं सेम मटेरियल को मैं पानी में फेंकूंगा या लूंगा, ओके, आई एम टेकिंग इट इनटू द वॉटर. सी, सो हियर इज द कंटेनर, मैंने कंटेनर में एक ब्लॉक को लिया, ठीक है, सो दिस कंटेनर इज कैरिंग वॉटर इन साइड इट, ठीक, एंड ठीक है, ये पानी है आपका, सो इन साइड वॉटर मीडियम, आई जस्ट केप्ट दिस आयरन वाला ब्लॉक, ठीक है, नाउ द वेट ऑफ दिस बॉडी इज 4.00 प्लस और माइनस 0.05, ठीक है, क्लियर? इट मींस दैट, सी हियर, इफ यू ऑब्जर्व कीनली, विच वैल्यू, ये वैल्यू को आपने कीनली ऑब्जर्व किया और ये को ऑब्जर्व किया, व्हाट यू विल कम टू नो, यू विल ऑब्जर्व दैट देयर इज अ लॉस ऑफ वेट, माय डियर किड्स, क्या है, देयर इज अ लॉस ऑफ वेट, तो कैसे, यू कैन सी 5.00 प्लस और माइनस 0.05, व्हाट इज दिस, दिस इज नथिंग बट दिस इज एरर, ये एरर वाला फैक्टर है, ठीक है, एरर वाला फैक्टर कह सकते हो, और एल्स एक्यूरेसी, कितना वेरिएशन होता है उसका, वेट का, ऑफ द ब्लॉक, सो 4.00 प्लस और माइनस 0.05 न्यूटन, ठीक है, सो व्हेन दीज टू टर्म्स यू पीपल्स आर एडिंग, कौन सा वाला, ये वाला ऐड कर रहे हो, ऐड करोगे या निकालोगे बताओ, बिकॉज दिस इज अपेरेंट वेट, दिस इज अपेरेंट वेट, दिस इज ओरिजिनल वेट, सो ऐड करोगे या निकालोगे, पानी में जाने के बाद कम हो रहा है, कम हो रहा है, ठीक है, सो यू आर गोइंग टू सिंपली माइनस दिस, ऐड नहीं कर सकते वेट, क्योंकि अपेरेंटली वेट इज गेटिंग लॉस ऑफ दैट मटीरियल ऑफ अ बॉडी, बट दिस वन यू आर गोइंग टू ऐड, विच वन, दिस वन, सो प्लस और माइनस क्या आएगा, 0.1 आएगा, 0.10, 0.10 मीन्स सिंपली वॉट, 0.10 मीन्स क्या, 0.1 है ना, आप 0.10 को नियरली कैसे लिखोगे, 0.1 ही लिखोगे, सिंपल है ना, बिकॉज 0.10 क्यों नहीं लिख रहे हैं सर, 0.1 ही क्यों लिख रहे हैं, बिकॉज यू नो दैट वेन एवर वी डू द एडिशन ऑपरेशन विद द डेसिमल नंबर, तो राउंडिंग ऑफ कैसे करना होता है, सो इसमें से सबसे छोटा जो लीस्ट काउंट नंबर, जहां पे आफ्टर डेसिमल पॉइंट कितने लीस्ट काउंट आएंगे, सिंस वी नो दैट इन टू दीज टू नंबर्स वी हैव सेम सिग्निफिकेंट फिगर्स, एक सिग्निफिकेंट फिगर है, कैसे, यू कैन सी 0.05 में एक ही सिग्निफिकेंट फिगर है, 0.05 में एक ही सिग्निफिकेंट फिगर्स है, सो आफ्टर डेसिमल पॉइंट वी हैव टू डिजिट्स, ठीक है, तो टू डिजिट्स जितना तो नहीं रख सकते, क्योंकि टू डिजिट में सिर्फ एक सिग्निफिकेंट फिगर है, ठीक है, तो अगर एक सिग्निफिकेंट फिगर आ रहा है, सो दिस इज लीस्ट, तो
कितना सिग्निफिकेंट फिगर वाला यहाँ पे राउंडिंग ऑफ करना पड़ेगा, 0.10 को हटा के यू आर गोइंग टू राइट 0.1. इज दैट क्लियर? है ना? आई थिंक मैंने बहुत क्लियर तरीके से आपको चीजें बता दी. ठीक है, सो व्हाट इज दिस? दिस इज नथिंग बट लॉस ऑफ वेट, लॉस ऑफ वेट ऑफ अ बॉडी. ठीक है, नाउ व्हाट वी आर ट्राइंग टू कंपेयर, द वेट ऑफ अ बॉडी विच वी आर होल्डिंग इन टू एयर. ठीक है, एक आप ये चीज देख रहे हो, विच वन? दिस वन मीन्स एयर. ठीक है, एंड अनदर वन, व्हेन यू डिप अ ब्लॉक इन टू वॉटर मीडियम, सो देर इज अ लॉस, लॉस ऑफ वेट इन अ बॉडी. सो यू आर कंपेयरिंग दिस वेट विथ एयर मीडियम, है ना? तो इससे क्या मिलेगा? इससे मिलेगा हमको एक फॉर्मूला, सो विच विल बी इन द 10th चैप्टर ऑफ द क्लास 11 फिजिक्स. कहां पे है वो फॉर्मूला? 10th चैप्टर ऑफ क्लास 11. ठीक है, तो कौन सा वाला चैप्टर? मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड्स में. ठीक है ना, मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ फ्लूइड्स. ठीक, चलो नंबर देख लो आप, 10th है 11th है जो भी है. ठीक है, सो फॉर्मूला क्या है बेसिकली? फॉर्मूला, व्हाट इज फॉर्मूला बेसिकली? ठीक है, तो देख लेते हैं. चलो, इट इज रिलेटिव डेंसिटी. ठीक है, रिलेटिव डेंसिटी. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमको रिलेटिव डेंसिटी फाइंड करनी पड़ेगी, फिर उसके बाद अलोंग विथ मैक्सिमम परमिसिबल परसेंटेज एरर. ठीक है ना, तो उसके लिए आपको क्या लिखना पड़ेगा? वी नीड टू नो दैट द वेट ऑफ अ बॉडी इन एयर, वेट ऑफ अ बॉडी इन एयर. ठीक है, चलो. नाउ वेट लॉस, वेट लॉस ऑफ अ बॉडी इन वॉटर. तो पानी के अंदर आने के बाद ही वेट लॉस होगा, है ना? सो कितना है सारा चीज, वी आर गोइंग टू सी दैट. ठीक है, चलो कर लेते हैं. वेरी सिंपल दिस इज, सो वी आर गोइंग टू सॉल्व लाइक अ मास्टर, है ना? बहुत ही सिंपल चीज है, हम आराम से इसको सॉल्व कर लेंगे बच्चों. ये रबिंग प्रोसीजर ये है ना, बहुत डिफिकल्ट चीज है, लंबा रब करना पड़ता है. ठीक है, वरना पूरा चला जाएगा. चलो, ओके, लिसन अप. सो रिलेटिव डेंसिटी मैंने लिख दिया. नाउ वेट ऑफ अ बॉडी इन एयर मीडियम बताओ कितना है? 5.00, 5.00 प्लस और माइनस 0.05 न्यूटन, है ना? डिवाइडेड बाय कितना? वेट लॉस ऑफ अ बॉडी कितना? 1.00 प्लस और माइनस 0.01. ठीक है, न्यूटन, बिकॉज बोथ आर वेट, सो इन टर्म्स ऑफ न्यूटन. ठीक है, नाउ लिसन अप माय डियर किड्स, इफ वी बाइफर्गेट दिस, तो रिलेटिव डेंसिटी को हमने लिख डाला. ठीक है, व्हाट दे आर आस्किंग, रिलेटिव डेंसिटी विथ मैक्सिमम परमिसिबल परसेंटेज एरर, ये चीज पूछ रहे हैं वो लोग. ठीक है, सो यू नीड टू राइट हाउ, कैसे आप लिख सकते हो? सी हियर, व्हेनेवर यू आर राइटिंग, तो आप एक बात बताओ, जब रिलेटिव वेलोसिटी लिखोगे तो कैसे लिखोगे? द सेम टर्म कैन बी रिटन एज 5.00. ठीक है, 1.00. सो व्हाट इज दिस? दिस इज रिलेटिव डेंसिटी. ठीक है, मैंने रिलेटिव वेलोसिटी बोला, इफ आई डिड दैट आई एम रियली सॉरी, इट इज रिलेटिव डेंसिटी. ठीक है, 5.00 प्लस 5.00 डिवाइड बाय 1, सो वी आर कंपेयरिंग द वेट्स. ठीक है, फिर इसके बाद जो है ना, प्लस और माइनस, प्लस और माइनस इन टू द ब्रैकेट वी आर गोइंग टू राइट वॉट यू नो रिलेटिव एरर्स लिखेंगे, रिलेटिव एरर्स ऑफ बोथ द क्वांटिटीज. ठीक है,
क्या, बोथ द क्वांटिटीज, ये और ये. तो दो क्वांटिटीज हैं, एक आपका है कौन सा, जो वेट इन एयर मीडियम है वो कितना आएगा 5.00. तो इसमें एरर कितना आता है, इट इज 0.05. इज दैट क्लियर माय डियर किड्स? प्लस बिकॉज एरर्स ऑफ द क्वांटिटीज विल गेट एडेड. यहाँ पे प्लस और माइनस नहीं लिखना है, इनसाइड व्हेनेवर यू आर राइटिंग द एरर यू शुड सिंपली एड. मल्टीप्लीकेशन रहे, एडिशन रहे, सब्सट्रैक्शन रहे या डिविजन रहे, यू शुड एड, दैट्स इट. सो व्हेन यू आर राइटिंग यहाँ पे कि वेट लॉस कितना हुआ है ऑफ अ बॉडी, 1.00 में से 0.1 हुआ है. इज दैट क्लियर माई डियर किड्स? क्या मेरी बात क्लियरली समझ में आ रही है? ओके, सो दिस इज ऑल रिलेटिव एरर. बट वॉट दे आर आस्किंग, परमिसिबल परसेंटेज एरर, मतलब आपको क्या करना है, इसको परसेंट से मल्टीप्लाई करना है, 100 से. ठीक है, अगर यहाँ पे 100 से मल्टीप्लाई कर रहे हो, ठीक है, तो इधर भी आपको 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा. ठीक, यहाँ पे मल्टीप्लाई नहीं करना है, इस हिस्से में नहीं, ओनली विद दिस. तो यहाँ पे आपको 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, बिकॉज दिस इज इन टर्म्स ऑफ परमिसिबल परसेंटेज एरर. ठीक है ना? सो लिसन अप माय डियर किड्स, रिलेटिव डेंसिटी वेट so relative density plus maximum permissible percentage error, ठीक है, ये वाला चीज 5.00 plus or minus 0.05 कितना आता है बताओ, फट से बताओ, जल्दी से. is that 0.01? देखो फट से देखो. हाँ, what about this one, tell me fat se, quick, you need to be very much quick. Is it 0.1 into 100? dekh lo ek bar, properly dekh lo bachcho, hai na? 5 onesa 0.01 hai na, ye 0.01, onesa 0.1, theek hai. To abhi dekho 5.00 plus or minus 100 is multiplied with this, कितना आएगा बताइए? This will come, since ये percentage में है, ठीक है, this will become 1% plus, अगर इससे multiply होता है तो 10%, ठीक है ना? So 5.00 plus or minus 11%, चलो bracket खोल देते हैं, कोई दिक्कत नहीं वैसे. Is that fine? कि उन्होंने क्वेश्चन क्या पूछा था, रिलेटिव डेंसिटी प्लस मैक्सिमम परमिसिबल परसेंटेज एरर. ठीक है, तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, यू नीड टू मार्क इट आउट टू दिस पर्टिकुलर टर्म. सो दिस इज योर राइट आंसर. सो क्या क्लियरली समझ में आया बच्चों? यू गॉट दैट? फाइन. So this is your right answer. ये आपका right answer है. ठीक है. So this link will be going to get cut within a minute. So आपको क्या करना है? Same link use करना है to rejoin the class. ठीक है. Is that clear, my dear kids? Shall we move further? हम आगे बढ़ेंगे. Okay. Okay, my dear kids, we are going to see the third illustration. ठीक है ना? तीसरा illustration देखेंगे. Illustration number 3. If अरे यार, if there is a wait, if there is a
positive error of 50%. Okay, in the measurement of a body, find the error in the measurement of kinetic energy. Okay, so my dear kids, I think in high school days you people have gone through the formula kinetic energy is equals to half mv square, theek hai, and potential energy is equals to mgh. Am I right, my dear kids? Theek hai. See here, if you see that question properly, you'll come to know that they have not asked about potential energy. Iske bare mein baat nahi kar rahe hain wo. They are simply talking about kinetic energy. ठीक है, तो potential energy को हम लोग क्या कर देते हैं, discard कर देते हैं, छोड़ देते हैं. So we'll simply talk about what kinetic energy. So kinetic energy को मैं simply energy लिख सकता हूं, कोई दिक्कत आपको? No. ठीक है, and half mv square. ठीक है ना. So boys हो या girls हो, gents हो या ladies हो, basically they are human beings. ठीक है ना. So kinetic energy हो या potential energy हो, वो क्या है, वो एनर्जी ही होगी ना. तो E is equal to half mv square लिखूंगा मैं. एंड व्हेन वी आर मेकिंग अ परसेंटेज एरर, सी हियर व्हाट दे आर आस्किंग, फाइंड द एरर इन द मेजरमेंट ऑफ काइनेटिक एनर्जी. तो काइनेटिक एनर्जी का कैसे एक्सप्रेस करना है, सो वी आर एक्सप्रेसिंग इन टर्म्स ऑफ हाफ एम वी स्क्वायर. सो हाफ एम वी स्क्वायर के वक्त आप लोग क्या देखोगे, यू पीपल्स आर गोइंग टू ऑब्जर्व थ्री थिंग्स. वन इज कॉन्स्टेंट which will be discarded, constant ko choda jayega. And the one is product. Product kya hai? M into V square. Matlab multiplication hai dono ke beech mein. And the third one is V square. Matlab V square. Theek hai? Jab bhi iska aap relative velocity likhoge, to aap kaise likhoge? 2 into delta V by V likhoge. Kya meri baat clear hai, samajh mein aa rahi hai bachcho? So aap jab bhi V square ka relative velocity likhoge, wo kaise likhoge? Delta V by V. And if you peoples are taking multiplication as a operation into this question, theek hai na, to multiplication ho, addition ho, subtraction ho ya division ho, all things will get added. Kisi bhi type ka error ho wahan pe add karna hai, karna hi karna hai. So when you are writing the mass in terms of relative error, kya likhoge? Delta m by m. Now ye quantity ho ya ye quantity ho, दोनों को क्या करोगे, यू पीपल्स विल गेट एड, उसको एड करोगे. तो ई को कैसे लिखेंगे सर, ई को क्या हम ऐसे लिखेंगे, रिलेटिव एरर, यस माय डियर किड्स. और मास को कैसे लिखेंगे सर, क्या ऐसे लिखेंगे, यस माय डियर किड्स. देन वेलोसिटी क्या रहेगा सर, क्या ऐसा रहेगा, यस माय डियर किड्स. सो वी गॉट अवर आंसर. तो अब हम आराम से कर सकते हैं, क्योंकि आपको बोला गया है कि एरर इन द मेजरमेंट ऑफ काइनेटिक एनर्जी. और क्वेश्चन में अगर कहीं पे भी इस तरह से परसेंटेज दिखाई दे, तो हमको कंक्लूजन में क्या करना है, वी नीड टू टेक अप दिस फॉर्मूला इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज एरर. सिंपल है ना. तो ये चीज है, इसी तरह से सॉल्व करना है. अगर यहाँ पे 100% मल्टीप्लाई होता है, तो इधर भी 100% मल्टीप्लाई होगा. ठीक है, तो चलो सॉल्व करते हैं. नाउ so the required formula or kinetic energy is equals to energy, we all know that is equals to half mv square. Relative error of energy expression matlab kya hota hai, energy equation, theek hai na. To usko kaise likh sakte hain, अगर हम डेल्टा ई, ठीक है, बाय ई लिख रहे हैं, सो डेफिनेटली
दिस विल बी डिस्कार्डेड वेन एवर यू आर राइटिंग इन टर्म्स ऑफ एरर, हाफ को छोड़ा जाएगा. ये चीज याद रखना बच्चों, डेल्टा एम बाय एम. सो प्लस, ठीक है, यू आर अप्लाइंग रिलेटिव एरर टू द वेलोसिटी, तो टू इंटू डेल्टा वी बाय वी, ऐसे आपको लिखना पड़ेगा. नाउ इफ देर इज अ पॉजिटिव एरर ऑफ 50% इन द मेजरमेंट ऑफ अ बॉडी, ठीक है, आई थिंक दिस क्वेश्चन इज अनकम्प्लीटेड, एक बार मैं फिर से देख लो क्वेश्चन को. इफ देर इज अ पॉजिटिव एरर ऑफ 50% इन द मेजरमेंट ऑफ, यहाँ पे देख लो, एक चीज यहाँ पे अनकम्प्लीटेड है, मुझे लगा थोड़ा सा डाउट आया वैसे. ऑफ, एक काम करते हैं दूसरे कलर से, सो दैट इट शुड हाईलाइटेड. ऑफ वेलोसिटी, ये चीज मैं भूल गया था लिखते वक्त, ठीक है, ऑफ वेलोसिटी ऑफ अ बॉडी. सो व्हाट वी आर सीइंग, व्हाट वी आर हाईलाइटिंग हियर, इफ देर इज अ पॉजिटिव एरर ऑफ 50% इन द मेजरमेंट ऑफ वेलोसिटी, मतलब हम लोग वेलोसिटी को क्या कर रहे हैं, मेजरमेंट करते वक्त कितना वेलोसिटी बोल रहे हैं, 50%, ठीक है. सो 50% इन द सेंस, क्या इसके बारे में बोल रहे हैं हम लोग, यस माय डियर किड्स, ठीक है, इसी के बारे में बोल रहे हैं. तो बट इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, क्या है, इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, तो पहले परसेंटेज के टर्म्स में लिख लेते हैं इसको, ठीक है. नाउ लिसन अप, व्हेन यू आर राइटिंग परसेंटेज एरर, डेल्टा ई बाय ई इनटू 100% इज इक्वल्स टू, तो 100% इससे भी मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, और 100% इससे भी मल्टीप्लाई होगा, ठीक है. चलो, दैट इज डेल्टा एम बाय एम इनटू 100%, ठीक है, प्लस ये दिखाई दे रहा बच्चों आपको, यू जस्ट सी हियर, क्या आपको ये चीज दिखाई दे रही है, डेल्टा वी बाय वी इनटू 100%, पक्का दिखाई दे रही है. ओके, सो लिसन अप माय डियर किड्स, सो दिस इज, वी आर राइटिंग डेल्टा ई बाय ई इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज. तो काइनेटिक एनर्जी को हमने परसेंटेज में लिख दिया, ठीक है, एंड वेयर डेल्टा एम इज इक्वल्स टू 0. नाउ लेट मी टेल यू वन थिंग माय डियर किड्स, आपको एक चीज मैं बताना चाहता हूं, दे हैव नोवेयर मेंशनड अबाउट मास, क्या वो लोग मास के बारे में मेंशन कर रहे हैं यहाँ पे बच्चों, दे आर नॉट मेंशनिंग अबाउट मास. सो मास इज कॉन्स्टेंट, इफ यू सी दिस क्वेश्चन, दे आर हाईलाइटिंग ओनली वेलोसिटी एज वेल एज काइनेटिक एनर्जी, तो दो ही चीज यहाँ पे बता रहे हैं, मास इज कॉन्स्टेंट. सर मास अगर कॉन्स्टेंट है तो चेंज इन मास कितना होगा, वो तो 0 होगा, क्योंकि मास तो वेरी नहीं करेगा, नंबर ऑफ एटम्स विल नॉट गेट चेंज, ठीक है. ओके, चलो, तो मतलब क्या है सर, क्या इसको हम 0 बोले डेल्टा एम को, तो एम विल बी एज इट इज, सो दिस विल बी इन टर्म्स ऑफ क्या, इनटू 100% कर लो या जो भी कर लो, प्लस 2 विल बी एज इट इज, है ना. तो अभी ये देखो, व्हेन यू आर राइटिंग वेलोसिटी इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज, तो कितना बोला जा रहा है यहाँ पे, सी हियर 50%, तो डेल्टा वी बाय वी इनटू 100% जो है ना, दिस इज नथिंग बट दिस इज 50%, ठीक है, दे आर टॉकिंग अबाउट दैट. तो मेजरमेंट ऑफ वेलोसिटी 50% मिला हमको, क्योंकि ये तीनों टर्म्स मिलके ही 50% होता है, ठीक. सो 0 इंटू समथिंग क्या हो जाएगा, 0 ही हो जाएगा ना, 0 प्लस 2 इंटू 50, 100%. क्या आपको आंसर मिल रहा है बच्चों, हाउ मच आंसर इज कमिंग, फट से. सो एरर इन द मेजरमेंट ऑफ काइनेटिक एनर्जी, ठीक है, परसेंटेज एरर ऑफ काइनेटिक एनर्जी इज इक्वल्स टू कितना, 100% आ रहा है, क्लियर, देखो ना 100% आ रहा है, कहीं पे कुछ कंफ्यूजन, द आंसर इज हियर, ठीक है. सो इज दैट सिंपल माय डियर किड्स, क्या ये सिंपल था बहुत, शैल वी प्रोसीड टू द नेक्स्ट प्रॉब्लम.
Okay. So listen up, my dear kids. We'll go to the next problem. Okay. Illustration number 4. So illustration number 4 को solve कर लेते हैं, देखेंगे क्या है, कैसा है, ठीक है? चलो. So we solved 3 problems. The fourth one is take down the. मैं आपको ये solve करने के लिए दूंगा. We'll see that आप कितना अच्छे तरीके से solve करते हो इसको, ठीक है? Wait. The initial and final temperatures of water as recorded by an observer forty point six plus or minus 0.2 bracket complete degree Celsius, ठीक है, and 78.9 प्लस और माइनस 0.3 डिग्री सेल्सियस, ठीक है. कैलकुलेट द राइज इन टेम्परेचर. कैलकुलेट द राइज इन टेम्परेचर विथ प्रॉपर error limits. ठीक है, I'll give 2 minutes of time or 1 minute of time. Try करो, आया तो ठीक, नहीं आया तो मैं बताऊंगा, ठीक है? So make that फट से. So कितना आएगा, क्या changes होंगे, how you people are going to solve this, एक बार बताओ. बहुत ही सिंपल है. इफ यू सी दिस प्रॉपरली, सेकेंड प्रॉब्लम का एप्लीकेशन होगा, मींस सेकेंड इलस्ट्रेशन, वॉट एवर आई टॉट यू, उसी का एप्लीकेशन यहां पे है. सो एक बार देख लो ढंग से. सो फर्स्ट ऑफ ऑल ट्राई टू नोट डाउन व्हाट दे हैव गिवन. देखो यहाँ पे 2 चीजें दी गई हैं, इनिशियल एंड फाइनल टेम्परेचर्स ऑफ वॉटर एज रिकॉर्डेड बाय एन ऑब्जर्वर. पहला तो ये है और दूसरा ये है, ठीक है? तो T1 कितना है बताओ मुझे, टेम्परेचर 1 जो इनिशियल टेम्परेचर है आपका, वरना इनिशियल टेम्परेचर लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है? सो दैट इज 40.6 प्लस और माइनस, ठीक है, 0.2 डिग्री सेल्सियस. नाउ व्हाट इज फाइनल टेम्परेचर, TF इज इक्वल्स टू 78.9 प्लस और माइनस 0.3 डिग्री सेल्सियस. सो दीज आर 2 नोटेड टेम्परेचर पॉइंट्स को नोट किया गया है वैल्यूज. तो इनिशियल टेम्परेचर आपका कम था, बाद में बढ़ गया गर्म करने के बाद, ठीक है? सो यू आर रिकॉर्डेड दैट. नाउ सम पोर्शंस आर हियर, कुछ चीजें हैं यहाँ पे. इफ यू हाईलाइट दीज 2 थिंग्स, दीज आर द रिकॉर्डिंग्स ऑफ द टेम्परेचर. तो पहला वाला इनिशियल पॉइंट है, दूसरा वाला फाइनल पॉइंट है. व्हाट अबाउट प्लस और माइनस 0.2 एंड 0.3? दीज आर द एरर फैक्टर्स माय डियर किड्स. मतलब वेरिएशन करता है, 0.2 बढ़ेगा इनटू दिस वैल्यू और घटेगा फ्रॉम 40.6, ठीक है? मतलब 40.8 हो सकता है या 40.4 हो सकता है, दिस मे बी द
representation of temperature into initial recording. So final में क्या है? So if it is 0.3, so ये हो सकता है आपका 79.2 और 78.6. So this will be in between final temperature का. So ये वाला error factors है दोनों. ठीक है, error factors will always get added. ये चीजें हमको पता है. ठीक है, तो क्या करते हैं, दोनों separately add कर लेते हैं. ये first add करेंगे error factors. So error factors will be कैसे? Error factors will be कैसे? So total error will be is equals to, ठीक है, that will be delta TI, ठीक है, plus delta TF. तो कितना आएगा बताओ मुझे फट से. So that will be 0.2 plus 0.3 is equals to 0.5 degree Celsius. What is this? ये change in temperature है, ठीक है, of the error factor. मतलब error वाले हिस्से में ये चीज आप लिखोगे, ठीक है. But what about the change in temperature, sir? We are calculating the rise in temperature. ये क्या है sir? तो rise in temperature हम लिखेंगे, but change in temperature कितना हो रहा है? We need to see that. ठीक है? तो change in temperature आपका हो रहा है? That is, you can write. ये यहाँ पे क्या करते हैं? IF है ना? इसको delta T अगर लिख रहे हैं, तो delta T IF लिख देते हैं. Means that will be better. मेरी बात समझने की कोशिश करो. We are going to write this delta T IF because this is the combination of delta T IF. What about this original temperature, change in temperature? उसको आप delta T लिख दो, कोई दिक्कत नहीं वैसे. Means the main parts, these two things, initial and final. तो change in temperature के लिए क्या करोगे? Final minus initial, है ना? So TF minus TI, बताओ कितना आ रहा है? 78.9 minus 40.6. फट से बताओ जल्दी से. So this should be change in temperature. ठीक है, है ना? कितना आया? पक्का 38.3. So is that 38.3 or 37.7? 37.7 या 38.3 पक्का देख लो एक बार ढंग से. 78.9 माइनस 40.6 कितना आ रहा है? 38.3 आ रहा है. चलो 38.3 आ रहा है वैसे. ओके, 40.6. So readings तो correct है वैसे. 78.9. Okay. So कितना आ रहा है basically? It is 38.3. चलो. So the answer is 38.3. ठीक है. So this is the right way of representing. आप एक काम कर सकते हो, इस delta को भी आप निकाल के फेंक सकते हो. क्योंकि you know what? ये भी delta और ये भी डेल्टा, यू विल गेट कंफ्यूज्ड. तो इस कंफ्यूजन में ना रहे. ठीक है, सो टी इज इक्वल्स टू कितना है? टी इज इक्वल्स टू 38.3 इज योर टेम्परेचर. ठीक है ना, ये कितना है? 38.3, बट टी प्लस डेल्टा टी. ठीक है, दिस इज नथिंग बट 38.3 प्लस और माइनस. प्लस और माइनस कितना? 0.5 डिग्री सेल्सियस. तो ये चीज क्या है? दिस इज वी आर सीइंग राइज इन टेम्परेचर. इसी को हम क्या कहेंगे? राइज इन टेम्परेचर. क्या यही हमारा सोल्यूशन है बच्चों? इज दिस अवर सोल्यूशन? आर वी फाइंडिंग दिस वन? क्या हम यही चीज फाइंड कर रहे थे? या It's true. So the answer कितना आ रहा है आपका? 38.3, correct. Plus or minus 0.5 degree Celsius. ठीक है. So shall we go to the next problem? So I'll give you it as a homework. ठीक है. Illustration 5.
ठीक है, तो देख लो इलस्ट्रेशन नंबर 5. क्या सॉल्व करूं? शैल आई सॉल्व दिस? फट से बताओ, इजी प्रॉब्लम है वैसे. द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ अ रेक्टेंगल r 5.7 plus or minus 0.1 centimeter and 3.4 plus or minus 0.2 centimeter. Respectively, calculate the area. Calculate the area of rectangle with error limits. ठीक है, सो लेट मी टेल यू वन थिंग माय डियर किड्स, यहां पे जब परसेंटेज एरर की बात आती है, सो जो भी आपका यूनिट है उसको आपको ऐसा यूनिट में कन्वर्ट नहीं करना है. ट्राई टू अंडरस्टैंड माय पॉइंट. यू शुड नॉट चेंज द सिस्टम ऑफ यूनिट्स. परसेंटेज एरर की जब भी बात आती है, सो यू शुड टेक एज इट इज. जो भी है, मिलीमीटर है, सेंटीमीटर है, जो भी है, उसी में आप चीजों को लिखो. डोंट गो फॉर द कन्वर्जन ऑफ एसआई यूनिट्स परसेंटेज एरर की बात आने के बाद. ठीक है, सो व्हाटएवर दे हैव गिवन, द गिवन डाटा वी आर गोइंग टू राइट. गिवन डाटा क्या है बताओ फट से. हाँ, फट से बताओ. सो द गिवन डाटा इज, मतलब उन्होंने लेंथ को दिया है. कितना है लेंथ? 5.7 सेंटीमीटर. सो डेल्टा एल कितना है? 0.1 सेंटीमीटर. इफ यू सी दिस वन प्रॉपरली, आपको पता चलेगा कि लेंथ यहां पे दिया है, ब्रेड्थ यहां पे दिया है. तो लेंथ क्या है? 5.7 सेंटीमीटर है. 0.1 क्या है? डेल्टा एल है. तो ब्रेड्थ क्या है? ब्रेड्थ इज 3.4 सेंटीमीटर. ठीक है, वॉट इज डेल्टा बी? इज 0.2 सेंटीमीटर. ठीक है, चलो ये तो चीज आपने कर लिया आराम से. ठीक है ना, नाउ व्हाट वी आर गोइंग टू राइट हियर इज एरिया. एक काम करते हैं, इसको थोड़ा अलग कलर से लिखते हैं. ओके, सो एरिया इज इक्वल्स टू लेंथ इनटू ब्रेड्थ. ठीक है, ये फॉर्मूला हमको पता है. सो व्हाट वी आर फाइंडिंग हियर, कैलकुलेट द एरिया ऑफ अ रेक्टेंगल With error limits. मतलब error limits के साथ आपको क्या कह रहे हैं वो? They are asking you to find error limits in the sense, मतलब जो last में किया था हमने, relative density with permissible error, उसी format में लिखना है. मतलब जो भी आपका value आएगा area का, area is equals to यहाँ पे x करके लिख के, फिर plus or minus लिख के, then something जो भी आपका इधर आएगा ना, z. So by this format you need to write the answer. ठीक है, सो इसके लिए क्या करना पड़ेगा? इसके लिए आपको करना पड़ेगा, डू आराम से, कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन वाली बात नहीं है. डेल्टा ए बाय ए इज इक्वल्स टू डेल्टा एल बाय एल प्लस डेल्टा बी बाय बी. ओके, सो दीज आर द थिंग्स वी नीड टू सॉल्व. इस तरह से आपको सॉल्व करना पड़ेगा. इंडिविजुअली आपको डेल्टा ए का वैल्यू फाइंड करना पड़ेगा और ए का भी वैल्यू फाइंड करना पड़ेगा. सो वी हैव द फॉर्मूला हियर. सिंस द एरर लिमिट्स बोला जा रहा है, एरर लिमिट्स का क्या होता है बेसिकली, जब भी आप एरर लिमिट्स को फाइंड करो, सो आपके पास क्या होता है, या तो वो ज्यादा होता है या तो कम होता है.
सो व्हेन वी आर सेइंग दिस, ठीक है, प्लस और माइनस के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है ना, प्लस और माइनस. ओके, सो ये प्लस और माइनस को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करेंगे, वी आर गोइंग टू सब्स्टिट्यूट द वैल्यूज फॉर्मूला में, है ना. तो इसके लिए क्या करोगे, फर्स्ट ऑफ ऑल आप डेल्टा एल बाय एल करो और डेल्टा बी बाय बी करो, कितना आता है फट से बताओ जल्दी से, बाय सब्स्टिट्यूटिंग दैट फट से बताओ कितना आ रहा है, 0.1 फिर डिवाइडेड बाय 5.7, ठीक है ना, फिर प्लस और यहाँ पे प्लस और माइनस नहीं आता है, वेन एवर यू पीपल्स आर राइटिंग द रिलेटिव एरर, तो रिलेटिव एरर के लिए आप क्या करोगे, डेल्टा ए बाय ए, पॉइंट टू डिवाइडेड बाय 3.4. चलो एक काम करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं आप, 0.1 इंटू 3.4 प्लस 0.2 इंटू 5.7 डिवाइडेड बाय 5.7 इंटू 3.4, कितना आता है फट से बताओ, जल्दी से बताओ कैलकुलेशन कितना आ रहा है. सो दिस इज 0.34 प्लस 1.14 होल डिवाइडेड बाय नीचे वाला फैक्टर कितना आ रहा है, 19.38, ठीक है. सामने तो आपके प्लस और माइनस ये रहेगा ही रहेगा, एज आई सेड दैट एरर लिमिट्स को ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, मतलब लिमिट क्या होता है, रेंजिंग फ्रॉम प्लस टू माइनस वेरी करता है. सो दिस इज इक्वल्स टू हाउ मच, प्लस और माइनस 1.48 डिवाइडेड बाय क्या है ये, सो दिस इज 19.38, ठीक. नाउ माय डियर किड्स, अब बताओ इसको कैसे लिखोगे, नाउ यू कैन सी इसी को मैं अगर ऐसे लिखूं विद अ डिफरेंट कलर, कैसे, डेल्टा ए बाय ए इज इक्वल्स टू प्लस और माइनस 1.48 डिवाइडेड बाय 19.38, ठीक है. सो यू पीपल्स आर डूइंग डिविजन, आप डिविजन कर रहे हो, तो डिविजन करते वक्त आपको एक चीज ध्यान में रखना है बच्चों, व्हाट यू नीड टू मेक, आपको क्या करना पड़ेगा. सो राउंडिंग ऑफ जब कर रहे हो आउट ऑफ द डिविजन, किसी भी चीज का राउंडिंग ऑफ कर रहे हो, अभी समझो इनटू द प्लेस ऑफ न्यूमरेटर डेल्टा ए इज इक्वल्स टू व्हाट, डेल्टा ए इज इक्वल्स टू प्लस और माइनस 1.48, आप ऐसे इसको लिख सकते हो, डेल्टा ए इज इक्वल्स टू प्लस और माइनस 1.48, दिस इज योर व्हाट द एरर इनटू द रेक्टेंगल ऑफ इनटू द एरिया ऑफ रेक्टेंगल, ठीक है. तो एरिया तो आपने चेंज इन एरिया तो देख लिया आपने व्हाइल कैलकुलेटिंग द एरिया ऑफ द रेक्टेंगल, तो चेंज इन एरिया कितना हो रहा है, 1.48, ठीक है. तो इसको आप 1.48 को जब आप ये करोगे, मतलब राउंडिंग ऑफ करोगे, तो इसका क्या होगा, सो दिस विल गेट राउंडेड ऑफ टू द डेल्टा ए इज इक्वल्स टू 1.5, ठीक है ना. सो दिस विल बी सेंटीमीटर स्क्वायर. नाउ व्हाट अबाउट ए फैक्टर, ए फैक्टर का क्या है, ए फैक्टर इज इक्वल्स टू 19.38, आउट ऑफ दीज टू इसमें सिग्निफिकेंट फिगर किस में कम है, 1.48 में, ठीक है. कितने 3 हैं ऊपर, नीचे 4 हैं ऊपर 3 हैं, सो दिस विल बी व्हाट राउंडिंग ऑफ टू द 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स, 3 सिग्निफिकेंट फिगर्स को अगर आप राउंडिंग ऑफ करते हो इसको, सो 8 विल बी नियरेस्ट व्हिच इज ग्रेटर देन 5, अगर 8 ग्रेटर देन 5 है तो क्या होगा, सो प्लस 1 इज एडेड विद द 3, तो होगा क्या 19.4. So 4 is less than 5. अभी इसको rounding off करेंगे तो ये क्या होगा? This will be 0, है ना? ये चीज़ यहीं पे नहीं छोड़ना है. Try to understand my point. So 19.0 is your area. ठीक है? So the right answer आपका क्या आएगा? A plus delta A. What they are asking? They are asking you
द एरिया ऑफ रेक्टेंगल, एरिया ऑफ रेक्टेंगल मतलब एरिया पूछ रहे हैं जो कि यहाँ पे है, कहाँ पे है? एरिया यहाँ पे है, एंड विथ एरर लिमिट्स, एरर लिमिट्स मतलब ये प्लस और माइनस डेल्टा ए, ठीक है? क्या पूछ रहे हैं वो लोग? प्लस और माइनस डेल्टा ए, दिस इज एरर लिमिट्स, इसको हम एरर लिमिट्स बोलते हैं, ठीक है? सो दोनों ने, दोनों को हमने एक साथ लिखा, एंड दिस इज इक्वल्स टू व्हाट? दिस इज इक्वल्स टू 19.0 प्लस और माइनस क्या है 1.5, ठीक है, सेंटीमीटर स्क्वायर. सो दिस इज हाउ यू नीड टू हाईलाइट द आंसर. आपका आंसर आपने ऐसा हाईलाइट किया, ठीक है? इज इट क्लियर माय डियर किड्स? क्या आपको क्लियरली समझ में आया मैं क्या कह रहा हूं? सो दिस इज योर राइट आंसर. सो आई एम हाईलाइटिंग दिस विद द डिफरेंट कलर्स, ठीक है? क्लियरली अंडरस्टूड? चलो, सो हाउ यू फेल्ट टूडेज क्लास, यू कैन कमेंट इट इन टू माई कमेंट बॉक्स ऑफ द यूट्यूब चैनल. एंड इफ यू लाइक दिस वीडियो माई डियर किड्स, यू कैन गिव बिग थम एज अ लाइक, लाइकिंग ओवर दिस वीडियो, लेक्चर नंबर 18. एंड इफ यू वॉन्ट टू शेयर दिस वीडियो, यू कैन टेक और यू कैन कॉपी द लिंक ऑफ द YouTube and you can send it to your other college friends and ask them to subscribe if they like. Thank you. Very good, sir. Interesting, sir. Priyanka Rathod, thank you. It is your big heart that, yeah, it is your big heart. You are saying that my videos are appreciable. Thanks a lot. You people are appreciating. So my dear kids, please do like and ask other college friends to subscribe to my channel. My channel name is Physics Indian Professor. So this is Chetan sir. So I'm going to conclude this class. Jai Hind.